बीफ के शामी कबाब हर घर में खाए जाते हैं, लेकिन जो शामी कबाब आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ ये मसाला भरे शामी कबाब हैं। जैसे ही हम इनको तोड़ते हैं तो इसकी खुशबू पूरे घर में फैल जाती है। तो ऐसी कौन सी ख़ास बात है इसमें, वो हम सीखेंगे आज की रेसिपी में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की मज़ेदार सी रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने चने की दाल आधा किलो ली थी, जिसको मैंने आधा घंटे पहले भिगोकर रख दिया था। 1.5 kg बीफ है जो कि बोनलेस है। 1 से 2 इसमें हड्डियां शामिल की हैं। 2 मीडियम साइज़ के प्याज हैं। 1 लहसुन है पूरा जो मैंने इसमें ऐड कर दिया है साबुत ही, और 1 इंच का टुकड़ा अदरक का है। इसके साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे साबुत गरम मसाले, जिसमें 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून साबुत धनिया है, 1 से 2 दालचीनी के टुकड़े हैं, 2 बादियान के फूल, 2 बड़ी इलायची, 1 टीस्पून साबुत काली मिर्चें और 3 से 4 इसमें लौंग शामिल की हैं। इसके साथ ही 6 से 7 तकरीबन इसमें साबुत हरी मिर्चें हम ऐड कर देंगे। 1 टेबलस्पून नमक शामिल करेंगे और इसके साथ ही 1 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर। आप चाहें तो इससे थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। 1/4 चाय का चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और 2 गिलास पानी डाल देंगे ताकि गोश्त अच्छी तरह से गल जाए। और यहाँ पर इसको एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसका ढक्कन लगाएंगे। वेट लगाकर हमने गोश्त को इतना गलाना है कि ये आधा तैयार हो जाए, यानी हाफ़ गल जाए, क्योंकि अभी हमने इसके अंदर चने की दाल शामिल नहीं की है। अगर हम पहले ही चने की दाल डाल देंगे तो चने की दाल बहुत ही ज़्यादा गल जाएगी। अब 20 मिनट के बाद जैसे ही मैंने कुकर खोला है तो गोश्त तकरीबन आधा गल चुका हुआ है। अब यहाँ पर हम चने की दाल इसमें ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे और दोबारा से कुकर लगाकर तकरीबन 15 मिनट के लिए हम इसको रख देंगे ताकि चने की दाल और गोश्त अच्छी तरह से गल जाएं और इसके अंदर पानी भी नहीं रहना चाहिए। अगर पानी होगा तो उसको हम तेज़ आंच करके इसको अच्छी तरह से ड्राई कर लेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा गोश्त और दाल बिल्कुल गल चुकी हुई है, इसके अंदर पानी भी नहीं है और गोश्त बहुत अच्छा गला हुआ होगा, तो इससे कबाबों के रेशे बहुत ही अच्छे बनते हैं। अब हम इसको अच्छी तरह से पीस लेंगे। आप चाहें तो कूंडी डंडे में पीस सकते हैं, मैंने यहाँ पर इसको चॉपर में पीस लिया था। अब मैं हरे मसाले की तैयारी कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने आधा कप पुदीने के पत्ते लिए हैं, आधा कप ही मैंने इसमें हरा धनिया लिया है और तकरीबन 2 से 3 हरी मिर्चें हैं, 7 से 8 लहसुन के जवे हैं और इसमें मैंने 1 टेबलस्पून अनारदाने का पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो आप इसमें साबुत अनारदाना भी ऐड कर सकते हैं। 1 टेबलस्पून इसमें सूखा धनिया है और 1 टेबलस्पून ही मैंने इसमें ज़ीरा लिया है। इस मसाले को हम अच्छी तरह से पीस लेंगे, क्योंकि इसी मसाले की खुशबू हमारे कबाबों में बहुत ही अच्छी आती है। आप चाहें तो इसके अंदर प्याज भी ऐड कर सकते हैं, जिसके लिए आपको प्याज लेकर उसको क्रश करने के बाद उसका पानी अच्छी तरह से निचोड़ना होगा और उसके बाद हम उसको इसमें शामिल कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा मसाला जो है वो बिल्कुल पिस चुका हुआ है। इसको मैं एक अलग प्लेट में निकाल दूँगी। ये बिल्कुल रेडी है कि अब हम इसको कबाब में भर लें। यहाँ पर जो हमने कबाबों का मिक्सचर तैयार किया था, एक बार उसको हम हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसके कबाब तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लिया है और इसके अंदर जो ग्रीन मसाला मैंने तैयार किया है वो ऐड करूँगी और उसके बाद दोबारा से थोड़ा सा पोर्शन कबाब वाले मिक्सचर का इसके ऊपर रख दूँगी और फिर इसको कबाब की शक्ल दे लेंगे। प्रेस करके हम अच्छी तरह से इसको कबाब की शक्ल में तैयार कर लेंगे। इसी तरह से आप सारे कबाब तैयार करके रख दें और इसको बहुत ही अच्छा सा आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। जब चाहें आपके मेहमान आए आप इनको निकाल कर तो फ्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे फ्रीज़ होते हैं और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा मज़े के लगते हैं, क्योंकि जब ये गर्म होते हैं तो इसके अंदर जो मसाला हमने ऐड किया है उसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा मज़े की लगती है। अब यहाँ पर मैं कुछ कबाब जो हैं वो फ्राई करने लगी हूँ। ये कबाब भी मैंने फ्रीज़ किए थे और अब मैंने इनको फ्राई करने के लिए निकाला है। तो शैलो फ्राई हम इसको करेंगे, जिसके लिए मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया था फ्राई पैन में और 1 अदद अंडा मैंने लिया था, उसको हमने अच्छी तरह से फेंट लिया था। अंडा लगाकर हम इन कबाबों को फ्राई करेंगे। आप चाहें तो आप अंडे को अंदर भी डाल सकते हैं कबाबों के, लेकिन मुझे शामी कबाब में अंडा जो है वो ऊपर ही लगा हुआ पसंद है। तो जैसे ही दोनों साइडों से कबाब फ्राई हो जाएंगे तो हम इनको किसी भी चटनी या रायते के साथ सर्व करेंगे। आप ये कबाब ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे अपना फ़ीडबैक दीजिएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी है। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इंशाअल्लाह ताला फिर किसी और अच्छी रेसिपी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।